गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। गाइस, आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ काफी सारे कमाल के किचन गैजेट जो आपके किचन के लिए काफी यूजफुल हो सकते हैं और आप इन्हें 99 रुपए से लेकर 1000 रुपए में परचेज कर सकते हैं। तो गाइस, हमारी इस वीडियो को पूरा देखें और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे अमेजिंग वीडियोस लाता रहता हूँ। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। कप बोतल क्लीनिंग ब्रश। गाइस, हमारे किचन में कई ग्लास या बोतल ऐसे होते हैं जिसमें हमारा हाथ नहीं पहुंच पाता और वो अच्छे से क्लीन नहीं हो पाते। ऐसे में आप यूज कर सकते हैं इस ब्रश का। इसे आपको अपने सिंक में लगा देना होगा, जिसके बाद आप ग्लास को बड़ी आसानी से वॉश कर सकते हैं। इसमें सक्शन टैप लगी होती है, जिससे आप इसे काम हो जाने के बाद रिमूव कर सकते हैं और इसे इजीली क्लीन कर सकते हैं। अगर आपको ये ब्रश पसंद आए तो आप इसे 350 रुपीज में नीचे दी गई लिंक से परचेज कर सकते हैं। कोलैप्सिबल कप। गाइस, आपने अभी तक काफी सारे कप देखे होंगे, मगर अब जो कप मैं आपको दिखाने वाला हूँ वो आपको यकीनन पसंद आएगा। गाइस, एक ऐसा कप होता है जिसका यूज करने के बाद आप इसे फोल्ड कर सकते हैं और ये फोल्ड होने के बाद इतना छोटा हो जाता है कि आप इसे अपनी पॉकेट में भी रख सकते हैं। साथ ही ट्रैवल पर्पस के लिए इस तरीके का गैजेट काफी ज्यादा यूजफुल हो जाता है। आप इसमें कॉफी टी इजीली पी सकते हैं। तो गाइस, आपको एक कप पसंद आया तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है। यूएसबी ब्लेंडर। गाइस, ये एक रिचार्जेबल पोर्टेबल मिक्सर ब्लेंडर है जिसकी मदद से आप फ्रूट्स का जूस बना सकते हैं। इसमें आपको फ्रूट्स के छोटे छोटे पीस को कट करके डालना होगा और थोड़ा पानी भी डालना होगा। फिर इसके पावर बटन को ऑन करके आप जूस बना सकते हैं। आप इसे यूएसबी पोर्ट से चार्ज कर सकते हैं और इसका साइज एक वाटर बोतल के बराबर होता है, जिसे आप ट्रैवलिंग करते टाइम बड़ी आसानी से कैरी कर सकते हैं और कहीं भी जूस का मजा ले सकते हैं। तो गाइस, अगर आप भी जूस पीते रहते हैं तो आप इसे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई लिंक से 500 रुपीज में परचेज कर सकते हैं। मैश पोटैटो राइसर। गाइस, एक बहुत ही कमाल का गैजेट है जिसकी मदद से आप पोटैटो को बड़ी आसानी से मैश कर सकते हैं। सिंपली आपको इसमें बॉइल किए हुए पोटैटो को डालना होगा और इसके हैंडल को प्रेस करना होगा, जिससे आपके पोटैटो मैश होकर नीचे की साइड से आ जाएंगे। आप इसमें पोटैटो को अलावा और भी कई सारी बॉइल्ड चीजों को मैश कर सकते हैं। तो गाइस, अगर आपको ये गैजेट पसंद आया तो आप इसे नीचे दी गई लिंक से परचेज कर सकते हैं। सिट्रस स्प्रे। गाइस, ये कमाल का छोटा सा गैजेट है जिसकी हेल्प से आप लेमन को एक स्प्रे बोतल में कन्वर्ट कर सकते हैं। सिंपली आपको लेमन को थोड़ा सा दबाकर या घिस कर उसे सॉफ्ट करना होगा। उसके बाद आप उसे ऊपर से थोड़ा सा कट करके इस स्प्रे को लेमन में लगा देना होगा, जिसके बाद आप लेमन को स्प्रे में कन्वर्ट कर सकते हैं और आप खाने की चीजों में लेमन का मजा ले सकते हैं। तो गाइस, अगर आप भी अपने खाने में लेमन फ्लेवर डालते हैं तो आप इसे 150 रुपीज में परचेज कर सकते हैं। सिलिकॉन स्क्रबिंग ग्लव्स। गाइस, इन ग्लव्स को बर्तनों को वॉश करने के लिए बनाया गया है। इन्हें सिंपली आप अपने हाथों में पहनकर बर्तनों को बड़ी आसानी से वॉश कर सकते हैं। इस पर लगा स्प्रिंग ब्रश बर्तनों को काफी अच्छे से क्लीन कर देता है। ये ग्लव्स आपके हाथों को तो सेफ रखते ही हैं, साथ ही ठंड के मौसम में आपको ठंडे पानी से भी बचाते हैं। तो गाइस, अगर आप इसे परचेज करना चाहते हैं तो आप इसे नीचे दी गई लिंक से 298 रुपीज में परचेज कर सकते हैं। गार्जेट। गाइस, लहसुन छीलना काफी मुश्किल होता है और इसमें काफी समय भी लग जाता है, इसलिए लहसुन को जल्दी से छीलने के लिए इस गार्लिक प्रेस को बनाया गया है। इसमें सिंपली आपको लहसुन के पीस डाल देने होते हैं और उसके बाद इसे प्रेस करना होता है, जिससे आपको क्रश किया हुआ लहसुन मिल जाता है और इसमें दिए गए बटन को प्रेस करके आप लहसुन के छिलके को इसमें से रिमूव कर सकते हैं। तो गाइस, अगर आपको लहसुन छीलने में काफी समय लग जाता है तो आप इसे परचेज कर सकते हैं।
शैलर हैंडी। गाइस मटर को हाथों से छीलने में काफी समय लग जाता है। इस मशीन की हेल्प से आप मटर को बड़ी आसानी से और काफी कम टाइम में छील सकते हैं। सिंपली आपको इसमें मटर को डाल देना होता है और इसके हैंडल को घुमाना होता है, जिसके बाद मटर के दाने आगे लगे कंटेनर में आ जाते हैं। सो गाइस अगर आप इसे परचेज करना चाहते हैं तो आप इसे 350 रुपीज में परचेज कर सकते हैं। वाटर सेविंग कोलेंडर। गाइस वैसे तो हम वेजिटेबल या फ्रूट्स को वॉश करने के लिए इस्तेमाल करते हैं नॉर्मल बाउल का, पर उसमें कभी न कभी ऐसा होता है कि वेजिटेबल दोबारा सिंक में गिर जाते हैं और बाउल से पानी भी नहीं निकल पाता। सो गाइस ऐसे में आप यूज कर सकते हैं इस गैजेट का, जिसकी मदद से आप फ्रूट्स या वेजिटेबल को बड़ी आसानी से वॉश कर पाएंगे। इसमें एक छलनी लगी होती है और एक बकेट होती है, जिससे आप फ्रूट्स को इसमें वॉश कर सकते हैं और वॉश हो जाने के बाद इसके हैंडल की मदद से आप पानी को बड़ी आसानी से हटा सकते हैं और इसका यूज करके आप पानी की वेस्टेज को भी कम कर पाएंगे। तो गाइस अगर आप इसे परचेज करना चाहते हैं तो आप इसे 199 रुपीज में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई लिंक से परचेज कर सकते हैं। ऑन पॉट। गाइस ये छोटा सा टूल आपके किचन के लिए काफी यूजफुल हो सकता है। ये एक वैक्यूम डिवाइस है जिसे आप बर्तन के ढक्कन में लगाकर बर्तन के ढक्कन को खाना बनाते टाइम उस बर्तन में ही होल्ड कर सकते हैं। और अगर आपके किसी बर्तन के ढक्कन में हैंडल नहीं है तो आप इसे उस ढक्कन के ऊपर लगाकर इसे एज ए हैंडल भी यूज कर सकते हैं। मस्क मेलन स्लाइजर। गाइस ये एक राउंड शेप स्लाइजर है जिसके दोनों साइड हैंडल दिए होते हैं। इसकी हेल्प से आप बड़े फ्रूट्स लाइक तरबूज, खरबूज को बड़ी आसानी से कुछ ही सेकंड्स में पीसेस में कट कर सकते हैं। सिंपली आपको फ्रूट्स के ऊपर और नीचे वाली साइड्स को थोड़ा सा कट कर लेना है। उसके बाद आप इस स्लाइजर को फ्रूट्स के ऊपर रख कर इसे प्रेस करके फ्रूट्स को पीसेस में कट कर सकते हैं। और ये स्लाइजर आपको अलग अलग साइज में मिल जाएगा। अगर आप इसे परचेज करना चाहते हैं तो आप इसे 350 रुपीज में परचेज कर सकते हैं। गैस रैपिड एग कुकर। गाइस इस गैजेट की मदद से अंडों को बड़ी आसानी से और कुछ ही मिनट में उबाला जा सकता है। इसमें आपको एक एग ट्रे मिल जाती है जिसमें आपको अंडों को रख देना होता है और इस गैजेट में थोड़ा सा पानी डाल देना होता है, जिसके बाद इसके ढक्कन को लगाकर इसे ऑन करके आप इसमें एग को बॉईल कर सकते हैं। तो गाइस अगर आप भी बॉईल एग खाते हैं तो आप इसे 300 रुपीज में नीचे दी गई लिंक से परचेज कर सकते हैं। हैंडी वेजिटेबल स्लाइजर। गाइस इस डिवाइस में आपको 6 अलग अलग चॉपिंग ब्लेड मिल जाते हैं, जिसकी मदद से आप इसे घुमा के वेजिटेबल को 2 पीसेस, 4 पीसेस या 6 पीसेस में काट सकते हैं। गाइस इस छोटे से डिवाइस की हेल्प से वेजिटेबल को काफी कम समय में और बहुत ही इजीली कट कर सकते हैं। हैंडी जूसर। गाइस ये एक नॉन इलेक्ट्रिक हैंडी जूसर है जिसका यूज करके आप 4 से 5 मिनट के अंदर किसी भी फ्रूट से वेजिटेबल का जूस बना सकते हैं। सिंपली आपको इसमें वेजिटेबल या फ्रूट्स के पीस ऊपर से डालने होते हैं और इसे पुश करना होता है और इसके हैंडल को घुमाना होता है, जिससे कि जूस एक साइड से आ जाता है और इसका छिलका दूसरी साइड से निकल जाता है। तो गाइस अगर आप इसे परचेज करना चाहते हैं तो आप इसे 349 रुपीज में परचेज कर सकते हैं। ऑनियन होल्डर। गाइस इस ऑनियन होल्डर की हेल्प से आप ऑनियन, पोटैटो, टोमेटो जैसे वेजिटेबल को होल्ड करके बड़ी आसानी से एक ही साइज में और सेफ्टी के साथ कट कर सकते हैं। तो गाइस ये छोटा सा होल्डर आपके किचन के लिए यूजफुल हो सकता है। आप इसे 299 रुपीज में परचेज कर सकते हैं। हैंडी मिनी चॉपर। गाइस एक वेजिटेबल चॉपर मशीन है जिसकी मदद से आप वेजिटेबल को काफी कम समय में चॉप कर सकते हैं। सिंपली आपको इसमें वेजिटेबल डाल देने होते हैं और फिर इसे बंद करके इसके हैंडल को पुल करना होता है, जिससे कि इसके अंदर की ब्लेड रोटेट होना शुरू कर देते हैं, जो कि काफी शार्प होते हैं और कुछ ही सेकंड में आपके वेजिटेबल चॉप हो जाते हैं। और इसकी खास बात यह है कि ये नॉन इलेक्ट्रिक है। तो गाइस अगर आप इसे परचेज करना चाहते हैं तो आप इसे 99 रुपीज में नीचे दी गई लिंक से परचेज कर सकते हैं।
पसंद आएगा, जिसकी मदद से आप पॉपकॉर्न बना सकते हैं। ये एक इलेक्ट्रिक डिवाइस है, इसमें हॉट एयर की मदद से पॉपकॉर्न बनाए जाते हैं। पॉपकॉर्न बनाने के लिए इसके ढक्कन को खोलकर इसमें पॉपकॉर्न डाल देना होता है, उसके बाद इसे प्लग इन करना होता है। जब इसमें हॉट एयर बन जाती है तो कुछ ही समय में आपके पॉपकॉर्न बाहर आ जाते हैं। तो गाइस, अगर आप भी पॉपकॉर्न लवर हैं तो आप इसे 1259 रुपीज में परचेज कर